ਉਹ ਅੰਦਰ ਡਿੱਗੀ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਚੱਲ ਕੇ। जो 18 प्लस थी उसको इग्नोर कर दें, बाकी जो भी है उसको फॉलो कर लें। तो वीडियो कुछ शुरू होती है इस तरह। फाड़ना चल के ਉਹ ਅੰਦਰ ਡਿੱਗੀ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਚੱਲ ਕੇ। अच्छा अगे हो ओए 1 मिनट, ये तो शुरू में ही वायलेंस आ गया है। थोड़ा सा आगे करता हूँ, क्या पता वीडियो ठीक हो जाए। थोड़ा सा आगे करता हूँ। चलो गड्डी छड़ जिंदगी ना पड़ियो। एक मिनट, आगे करने से भी कुछ नहीं होना क्योंकि पूरी वीडियो के अंदर है ही वायलेंस। तो अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आप पहले वीडियो देखें, फिर सारा सीन मैं आपको एंड पे बताता हूँ। अब कुछ अंदर 18 प्लस बातें भी होंगी और कुछ अंदर 18 प्लस नहीं भी होंगी। अब जो भी है आप लोग देख लें। वीडियो बड़ी छोटी सी है लेकिन है बड़े मजे की। तो अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कहते ने कैमरामैन मैं वड्डा है, ऐसे कैमरामैन हाँ शाहकार आहो करना ने बाबा शाहकार। शाह जी एक को फाड़ लो। ओए ऐसे हो जा ओ ये जो क्या ऐसे चलते आते औखा ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕੰਨ ਨਹੀਂ ਫੜਨੇ। ਇਹ ਸਹੀ ਹੱਥ ਪੈਰ ਕੋ ਬੜੀ ਭੈੜੀ ਚੁੱਕੇ ਤਾਂ ਇਸ ਮੈਂ ਮਾਰੇ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਇਹਨੂੰ ਫੜ ਉਸ ਨੂੰ ਨੂੰ ਫੜਦੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਫੜ ਲੈਂਦੇ। ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ। ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਫੜ ਲੈਂਦੇ गदारी करते चलो यार टाइम को नहीं निकली ओए मेरा भरा ही ओए मार सो ओ बंदे ना पता नहीं आपके बड़ा है मैं वैसे ही अपने दोस्त के घर गया तो उसने ना फॉर्म पकड़ा हुआ था। मैं कहा यार थोड़ा शुगर ही ला लिया, लेकिन शुगर के अंदर मेरे जहन के अंदर ना अब 1-2 आइडियाज़ आ गए हैं। एक नहीं काफ़ी ज़्यादा आ गए हैं। इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा और बनेगी बड़े मज़े की, मतलब कुछ बनाऊंगा आगे इंशाल्लाह यू विल वेट। जस्ट नहीं यू विल वेट नहीं, जस्ट वेट फॉर इट। लाशा पै गई हैं उस वक्त तो कोई थी लग रही, लेकिन अब जब जिस्म ठंडा हुआ है तो लग रही हैं। जो से शुगर लगा है, जैसा भी लगा है 18 प्लस है 18 प्लस नहीं है, देख लो बस। आगे इंशाल्लाह
काफ़ी अच्छा लगेगा। देख ली, मज़ा आया। अब सर पैर ये है वीडियो का कि वीडियो का कोई सर पैर नहीं है। मैं अपने दोस्त के घर आया हूँ और आते साल ही बस शुरू कर सड़े दे दनादन मार 4.5 5 6 8 9 10 जो शह हथ चढ़िए मारी गया जूते कुशन फोम जेड़ी शह लभी मैं मारी गया। लेकिन बात यह है कि वीडियो बनाने का बड़ा मज़ा आया और मुझे उनको मारने का बड़ा मज़ा आया। हालांकि मुझे बहुत ज़्यादा पड़ी है लेकिन मज़ा बड़ा आया। तो दारो मदार ये निकला है कि वीडियो का कुछ वीडियो सर पैर की अच्छी होती है, जिस वीडियो के अंदर कुछ स्टोरीज ना हो, मतलब स्टोरीज के साथ वीडियो बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन कुछ वीडियोस ऐसी होती हैं जो बिना स्टोरीज के और एक्शन के ऊपर होना बड़ी ही मज़े लगती हैं, बड़े ही मज़े की लगती हैं। तो उनमें से थी ये एक वीडियो। आई होप यू लाइक इट। जो 18+ थी उसको इग्नोर कर दें, बाकी जो भी है उसको फॉलो कर लें और अपने दोस्तों के ऊपर करें। तो वीडियो करते हुए इधर ही हैंड मिलते हैं कल वीडियो के अंदर। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब, बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मेरा है गला थोड़ा सा खराब, इसलिए है मेरे से आवाज़ इतना नहीं निकल रही। मैंने दो इजाज़त, फ़ीमान अल्लाह, खुदा हाफिज़। तू तेरा खुदा हाफिज़।